ये हमने जो है पूरी गाड़ी कंप्लीट कर दी है, देख सकते हैं। अभी गाड़ी में बैठते फॉल्ट देखते क्या आ रहा है कि नहीं आ रहा है। हम गाड़ी में बैठ चुके हैं। इसका इग्निशन ऑन कर दे। जैसा कि देख सकते हैं ये गाड़ी जो है हमारी एकदम परफेक्ट हो चुकी है, मिसिंग भी नहीं कर रही है और जो चेक लाइट ब्लिंक कर रही थी वो भी नहीं कर रही है। ठीक है, अभी स्कैनर पे चलते हैं, फिर आपको दिखाते हैं जो फॉल्ट था वो गया कि नहीं गया। ठीक है।